में उनके अर्श दिल को बार-बार सिजदा। आज चितवन धनी के दिल में हमें जाना है। सबसे पहले तो चितवन ये एक ऐसा विषय है जो करवाया नहीं जाता, किया जाता है। उसे कैसे करवाएँ? ये तो आशिक मासूक की इश्क की बात है। उसे कैसे शब्दों में बोला जाए, यही समझ नहीं आता। फिर भी धनी जो भी अपने दिल से प्रवाहित करते हुए जो कुछ उनके दिल तक हमें ले जाएँगे, उसका आज आनंद लेते हैं। अभी जो चर्चा चल रही थी, तो उसमें सुखपाल का, धनी के नैनों का, इन सब का वर्णन किया। तो बस आज इसी सुखपाल का सुख लेते हैं। इसी सुखपाल में धनी के साथ झूमते हैं। प्रणाम जी। मैंने आज आसमान की तरफ देखा। आसमान में मैंने उड़ता हुआ एक प्लेन देखा। उसे देखते-देखते मेरे दिल में बस एक ही बात आ रही है। मेरे सुखपाल का सुख मुझे याद आ रहा है। धनी मुझे कहते हैं, "सूखे बैसी सुखपाल में देसी वतन पहुँचाए।" ये चरण, ये सुख, ये सुखपाल मेरे दिल में बस बार-बार आवाज़ कर रहा है, इस सुख को लेने की। मैंने अपनी चलती हुई साँसों, श्वास-श्वास निज नाम जपे। इन साँसों की गहराई पर मैंने अपना दिल रोक लिया। आती-जाती हर साँस, हर एक धड़कन, पिया पिया, धनी धनी, तू ही तू कह रही। धीरे-धीरे मैं इस गहराई में डूब रही। पिया के इश्क में डूबने के लिए मेरा दिल तैयार है। हवा की इस लहर के साथ मैं तितली सी बनके जैसे उड़ रही। मेरी आत्म उड़ते-उड़ते अपने आप को गुम्बद के सामने पाती है। गुम्बद जी के सामने जैसे ही मैंने मेरे कदम बढ़ाए, धनी मुझे जैसे खींचे जा रहे अपने पास। मैंने धीमे-धीमे कदमों से गुम्बद जी की मंदिर में अंदर की
परिक्रमा लगाई। धनी के दिल को बसाते, उनकी धड़कनों को अपनी धड़कनों में जैसे सुनते-सुनते, मैं धीरे-धीरे कदम बढ़ाते जा रही। परिक्रमा पूर्ण कर मैं धनी के आमने-सामने, सामने मेरे पिया, मेरे सद्गुरु, सिंहासन पे विराजमान, इल्म का सागर, मुझे इश्क की तरफ खींचे जा रहा है। इस सागर की लहरें तेज हो गई। इन लहरों में मैंने अपने आप को रख दिया। ये लहरें लहराती हुई मुझे दूर-दूर संसार की सभी आवाज़ बंद हो गई। कुछ भी मेरी आत्म को न दिखता है, न सुनाई देता है। बस मेरी आत्म इन सागरों की लहरों में लहराती हुई दौड़ रही है। पल भर में बिजली की चमक के जैसे मैंने अपने आप को सरवर रस सागर में अनुभव किया। मेरी आत्म इन लहरों के साथ इस लहर के सागर में लहराने लगी। अनंत रंग मुझे अपनी ओर खींच रहे हैं। हर तरफ हवा तेज बहने लगी। मेरी आत्म सागर के इस इश्क के जल में हिलोड़े ले रही है। जल के साथ अटखेलियाँ कर रही हूँ। इतने में सागर में से एक मछली तैरते-तैरते मेरे नज़दीक आ गई। अचानक से उछलकर उसने मेरे गालों को छू इन लहरों की जल की कोमलता, सुगंधिता इस मछली ने और बढ़ा दी।
मेरी आत्म आज इसी सागर में, इस लहर में, इस अनंत रंगों में झिलना कर रही। सागर की गहराई तक उतरती जा रही हूँ। इस सुख को, इस आनंद को, इस मस्ती को दिल में भरते-भरते मैं झीलना का सुख ले रही हूँ। झीलते-झीलते, तैरते-तैरते मैं भी उस मछली के साथ तैरती-तैरती पूरे सागर में अटखे लिया करूँ। और धीरे-धीरे तैरते हुए मैं दक्षिण दिशा में आई हवेलियों की तरफ अपनी नज़र घुमा रही। मैं जल से अब कदम को बाहर निकालते हुए इन हवेलियों की तरफ अपने कदम को बढ़ा रही। शर्माती हुई, लहराती हुई, लटक-मटकती चाल चलती हुई मैं हवेली की तरफ बढ़ती जा रही। पहली हवेली मुझे दूर से कह रही है, आओ सखी। उसकी मधुर आवाज़ मुझे अपने ओर खींचे जा रही। मेरे कदमों की हर एक अदा तेज़ बढ़ने लगी। इतनी तेज़ी पकड़ी कि मैं दौड़ते हुए इस हवेली में आ पहुँची। आज मैं इसी हवेली में दुल्हन का श्रृंगार सज रही। मेरी आत्म इश्क का श्रृंगार आज यहीं सजना चाह रही। मेरे सामने अनेक वस्त्र आभूषण अनंत रंगों में नूर बिखेरे हुए हैं। मैं मेरे पिया मन भाए आज ऐसा श्रृंगार सजना चाहती हूँ। मेरी आत्म वस्त्रों का श्रृंगार सज के आभूषण का श्रृंगार सज पैरों में पायल, हाथों में कंगन, चूड़ियाँ, माथे पे टीका, कानों में कुंडल, गले में हार,
जिसके लिए मैं सज रही हूँ, जिसके इंतज़ार में, जो मेरे दिल में धड़क रहा है, वो भी मुझसे भला कहाँ दूर रहने वाली। मेरी हर धड़कन पिया पिया ही कह रही है, हर सिंगार को सजते हुए। सुख है वैसे सुखपाल में, देसी वतन पहुँच जाए। सुखपाल में मुझे बिठाने वाले तुम ही तो हो। मुझे वतन ले जाने वाले तुम ही तो हो। मेरी धड़कन मेरे साथ बातें कर रही है और इतने में ही हर तरफ बहने वाली खुशबू में बढ़ोतरी हो गई। खुशबू इतनी तेज बढ़ गई, मेरा दिल थम गया। मेरे पिया आ ही गए मुझे लेने के लिए। मैं ज़रा सी जैसे ही मुड़ी, मेरे पिया मेरे सामने। तुम दूल्हा, मैं दुल्हन, अब और कुछ नहीं पता। मैंने पिया मन भाया सिंगार सज के, उसे देखने के लिए मेरे पिया के नैनों में देख। नियारे तिरछे नैन मुझे घायल कर रहे हैं। उफ, इनके इशारे मुझे उनकी तरफ खींचे ले जा रहे हैं। और बस पिया ने मुझे गले लगा लिया। जो हार मेरे गले में सजे हैं, उसका सुख धनी ने जैसे ही मुझे अपनी बाहों में लिया, गले लगाया, तो वो सुख, वो हार उनके हाथ जैसे बन गए हैं। ऐसे मुझ पे सच के मुझे गले लगा। मैं इस कोमलता का, इस स्पर्श का सुख लेते-लेते उसी में मदहोश हो रही हूँ। सुखपाल पे अपना हाथ घुमा रही हूँ, उसे छू रही हूँ। सुखपाल मुस्कुरा रहा है। धनी
से कह रहे हैं, बस इसे देखना है, चलो आज इसमें बैठ के सैर करते हैं। धनी धीरे से अपने कदम सुखपाल पर रखकर गोफनरी को पकड़कर ऊपर चढ़ते हैं और फिर अपना हाथ आगे कर दिया। मुझे गोफनरे को पकड़कर नहीं, धनी के हाथ के पकड़ कर चढ़ना है। जैसे ही धनी ने हाथ आगे किया, मैंने बिना देरी किए अपना हाथ उनके हाथ में रख दिया। मैं धीरे से सुखपाल में चढ़कर सुखपाल में जैसे ही चढ़ी, धनी ने मेरी दोनों बाहें पकड़ के मुझे सामने बिठाया और धनी मेरे सामने। धनी के एक इशारे पे सुखपाल ने जमीन से आसमान की दूरी तय कर ली। सुखपाल अपनी तेजी बढ़ाते बढ़ाते हमें आसमान के ऊपर ले चला। मेरी नजरें धनी की नजरों में ही डूबी हुई। धनी मेरा हाथ पकड़ के बैठे हैं। मैं उनकी नजरों का सुख, उनके स्पर्श का सुख अपने दिल में भरती ही जा रही हूँ, भरती ही। ये पल बस यही थम जाए। धनी की उंगलियां मेरी चूड़ी को, कंगन को खनकाते हैं। हर तरफ मधुर संगीत बजने लगा। हर तरफ खुशबू और ज्यादा बहने लगी। धनी अपने नैनों के इशारे से मुझे सैर करवाते हैं। कहते हैं, मेरी रूह, मेरी दुल्हन, मेरी सजनी, अर्ज के जर्रे जर्रे को निहारे। धनी मुझे हवेलियां, बड़ी रांग की, छोटी रांग की, महानद, बन की नहरें, ये सब कुछ दिखा रहे। सुखपाल दक्षिण की तरफ उड़ता हुआ बढ़ रहा है। धनी मुझे मानिक पहाड़ दिखा रहे हैं। लाल चमकता मानिक मुझे
आकर्षित कर रहा है। सुखपाल इस हवा की बहती हुई तेजी के साथ कभी नीचे, कभी ऊपर, कभी इधर, कभी उधर। कभी बड़ी तेजी से वो ज़मीन तक आ रहा है, कभी बड़ी तेजी से ऊपर उठ रहा है। धनी मुझे वनों की शोभा, फूलों की शोभा, कुंज निकुंज की शोभा, 24 हाथ के महल की शोभा, हौज कौसर की शोभा, बट पीपल की शोभा दिखा रहे। ये सारी शोभा मुझसे बातें कर रही है। मुझे कुछ कह रही है। जिस तरह से मैं सुखपाल का तनी के साथ बैठकर सुख ले रही हूँ, ये सारी शोभा कह रही है, मेरे अंदर आओ। हौज कौसर बुला रहा है। सुखपाल बादलों के अंदर से उड़ता जा रहा है। मैंने अपना एक हाथ बादल के अंदर से जैसे ही लहराता हुआ बाहर निकाला, मेरे हाथों में जल मैंने धनी पे ऊपर उसके छींटे उड़ाए। धनी मुस्कुराने लगी। धनी कहता है, अच्छा। वैसे ही सामने और बड़ा बादल। धनी ने अपना हाथ लहराता हुआ उस बादल पे ऐसे फेरा कि नूर की बरसात। इस शोभा को मैं अपने दिल में उतारे जा रही। आज हर तरफ मिलन ही मिलन है। मेरा पिया से मिलन, हवा का सुखपाल से मिलन, आकाश का जमीन से मिलन, जमीन का आकाश से मिलन। आकाश बरसता हुआ जमीन को और जमीन नूर बिखेरती हुई आसमान को मिल रही है। हर तरफ नूर ही नूर। सुखपाल पश्चिम की तरफ उड़ता जा रहा है। तेरी मुझे फूलबाग नूरबाग अनबन दुगदुलीचा पश्चिम की सौगान। इन सभी शोभा को दिखा रहे। इन सभी शोभा को मैं अपने दिल में बसाते बसाते
धनी की नजरों में ही देख रही हूँ। धनी की मधुर आवाज संगीत की तरह बजती हुई मेरे कानों से मेरे दिल तक उतर रही है। सुखपाल हमें उत्तर की तरफ लाल चबूतरा, खड़ोकली, तालवन, बड़ा वन, मधुवन, महावन, खराज, इन सब की शोभा को दिखाते दिखाते पूरब की तरफ ले आया। पूरब दिशा में जमुना जी मुझे और धनी को इस तरह से देखकर इतनी उछलने लगी कि उसका सारा जल आसमान तक आ गया। धनी की इश्क में भीगी हुई मुझे इस इश्क ने, इस जल ने फिर से भिगो दिया। वनों की शोभा, जिसे नजरें कहीं और जाने ही नहीं देती। सुखपाल मेरे दिल की बात को जानकर इन वनों की चांदनी पर अपने आप को ले आता है। मैं इन वनों की चांदनी पर अपना हाथ घुमा रही, उसके सुख को, उसके स्पर्श को, उसकी कोमलता को, उसकी सुगंध को अपने दिल में बसा रही। सामने अमृतवन में चांदनी चौक, उसमें बिछी रेती, उससे निकल रही किरणें मुझे और धनी को आके छू रही है। सुबह अपनी तेजी को धीरे धीरे अब बढ़ा रहा है। उसने तेजी कम कर दी। धीमे धीमे वो बढ़ते बढ़ते छठी भूमि में मुझे और पिया को ले आया। उसने अपना स्थान ग्रहण किया, रुक गया, पर हर शोभा मेरे दिल में उसी तेजी से चल ही रही है। धनी धीरे से अपना कदम सुखपाल से नीचे रखते हुए नीचे उतरी। धनी ने फिर से अपना हाथ मेरे सामने, मैंने बिना देरी किए मेरा हाथ धनी के हाथ में, मैं शर्माती हुई सुखपाल के सुख को अपने दिल में भरते हुए
अपने कदम को सुखपाल से नीचे रख रही। धनी के हाथ को मैंने मजबूती से पकड़ लिया। धनी अपने कदम अब आगे बढ़ा। मैं उनके साथ-साथ अपने कदम बढ़ाए। छठी भूमि में हर तरफ मैंने अनेकों सुखपाल की शोभा को अपने दिल में बसाया। धनी मुझे लेकर 28 स्तंभ के चौक मुझे तख्तरवा की शोभा दिखाई। धनी कह रहे, तुम 12,000 अब जल्दी से आ जाओ। हम इस तख्तरवा की शोभा को इसमें बैठ के और बढ़ा देते। तख्तरवा भी धनी की बात को सुनकर उनकी हामी में हाँ कर रहा। इस शोभा को दिल में बसाते-बसाते हुए हमारे कदम आगे बढ़ रहे हैं। उत्तर दिशा की तरफ सीढ़ी वाले मंदिर से धनी मुझे एक भूमि नीचे 5वीं भूमि में ले आए। 5वीं भूमि सभी हवेलियों की शोभा को मैं अपने दिल में बसा के धनी के हाथों को थामे बढ़ रही। बढ़ते-बढ़ते फुलवारी सामने 9 चौक की शोभा। धनी के साथ इन सभी शोभा को देखते-देखते मैं रंग परवाली हुई। मेरे मंदिर का दरवाजा अपने आप खुल गया। सामने सजा पलंग आओ जी वाला हमें कह रहा है। हर तरफ
इस आवाज़ की गूंज मधुर संगीत की तरह बिखर गई। इस सुहानी ठंडी में इस सेज का सुख धनी के साथ इसे बस मेरी आत्म जा इस लाल सारी शोभा में मेरे सामने मेरे धनी हाथ पकड़कर इस सेज पर मुझे बिठाते। इस सेज की कोमलता, इसकी नरमाई, इश्क की गहराई को और बढ़ा रही है। इस ठंड में जाड़ों लगे तो पिया साल उठाइए। आज साल बनकर मैं धनी पर और धनी मुझ पर उड़ गए। मैं धनी की नजरों में नजरें डाले, उनके दिल तक, इश्क तक डूबे जा रही। मेरी आत्म धनी के दिल में धनी से एक हो गई। मेरा सफर जो मेहर सागर से शुरू हुआ, वो इश्क सागर में बह गया। मैं धनी के इश्क में, धनी के दिल में और लाल होते होते बस उसी में खो गई। मेरे इस तन की नजरें भले यहाँ खुले, पर मेरा दिल इसी शोभा में, इसी इश्क में डूबा हुआ है, इसी में डूबा हुआ। अब इस इश्क से, धनी के दिल से मेरा दिल एक पल के लिए भी जुदा नहीं है। प्रणाम जी। धामधनी ने आपके हृदय में बैठ के बहुत अच्छे ढंग से सब सुंदर साथ को समझाया। बहुत अच्छा लगा पम्मी जी। सच में चितवन करवाने की कोई ताकत और कोई शब्द नहीं है, पर आपने कहा था तो पता नहीं धनी ने जो दिल में बसाया, जो कहलवाया वो कह दिया। और इस तरह से हिंदी में बोलने का कभी मुहावरा भी नहीं है, पर
फिर भी एक प्रयास किया है, तो अगर भूल भी हुई हो तो राजी माफ़ महाराज कीजिए। राजी अपनी रूहों से नहीं कराएंगे। हम सब उन्हीं के तो तन है ना परम धाम में, तो अपनी हुँ, रूहों को ये शोभा देंगे। वो धनी की शोभा है, हमारा कुछ नहीं है। आप सभी सुंदर साथी के अर्श दिल को, इष्ट दिल को मेरी आत्मा का बार-बार सिजदा। प्रणाम जी सभी सुंदर साथी के चरणों में। ईशा जी आ जाइए अर्जी के लिए। वर्षा बहन तो चितवन में डूब गई हैं।